हेलो फ्रेंड्स, ठंडी और रूखी हवा, रात में और सुबह के तापमान में अचानक से गिरावट, फिर एकदम से चलने वाली सर्द हवाएं कारण बनती हैं सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी, बदन दर्द, उल्टी, दस्त। हेलो फ्रेंड्स, सर्दी से बचने के लिए, जुकाम से बचने के लिए आप ह्यूमिडिफायर का इस्तेमाल करें। सुबह शाम गरारे करें, गुनगुना पानी दिन भर पीते रहें। साथ ही होम्योपैथी की दवाइयाँ आर्सेनिक एल्बम, हीपर सर्फ, पैराडोना, डल्कमारा आदि आप डॉक्टर। साथ ही अगर किसी को ड्राई कफ है तो ड्राई कफ के लिए होम्योपैथी की मेडिसिन ड्रोसेरा आप 30 ले सकते हैं।